अनु सर कोई ऑफर आया है? भाई नया ऑफर ले आए हैं, आप ये देख सकते हो। ये प्रोजेक्टर रहने वाला है, एंड्रॉइड प्रोजेक्टर रहने वाला है विद ये स्पीकर आपको फ्री मिलने वाला है। ठीक है, ये देखिए, ये आपको पिक्चर क्लैरिटी आप देख लीजिए। ठीक है, पूरा एंड्रॉइड रहने वाला है, आपको पूरा फायर स्टिक कनेक्ट करने का जरूरत नहीं है। ये देख सकते हो यूट्यूब, प्ले स्टोर सब मिलने वाला है। और साथ ही आप देख सकते हो आपको इसके साथ हम दे देंगे ये साउंड बार फ्री। सिर्फ और सिर्फ 5,000 रुपये का ये प्रोजेक्टर रहने वाला है। स्टॉक पूरा भरपूर पड़ा हुआ है।